guys, today we are here. We are here in Baltistan. Down there is a polo ground, nature polo ground. I will show you. यहाँ पे ये है कि बर्फ ढकी हुई है, काफ़ी सर्दी है। अभी घूमने फिरने आए थे, तो दोस्तों अभी आवाज़ तो सही नहीं आएगी वीडियो की, लेकिन हम कोशिश करेंगे। हम हाइट पे जाएंगे और यहाँ से छल्त वाला पानी और प्रभात कवर आप मेरे साथ आइए। अभी हवा थोड़ी गर्म हो गई ना, तो बस हम आए थे यहाँ घूमने फिरने और हमने सोचा कि कोई वीडियो बना दें। और आप उस डंडे को एक हाथ से छोड़ के इधर आ, ठीक है? Mr. Ali Muhammad Khan, I'm here at Chalt, you can see. अच्छा, अब ठीक है गाइस, काफ़ी सर्दी है यहाँ पे और इस टाइम हम बैठे हुए हैं चलत वाला के ऊपर और मेरे साथ मेरे कैमरामैन है अली मोहम्मद खान। अभी उनकी कवरेज भी हम थोड़ी देर में कर लेंगे और ठीक है। तो अली मोहम्मद खान, आप देख सकते हैं प्यारी जगह है। माय होम टाउन छल्त। तो ये जगह भी दिखाएं और जगह से अलावा हम थोड़ा वॉक करना चाह रहे थे, सर्दियाँ थी और आप मुझे थोड़ा कैमरा देंगे। और गाइस देखें, ये छल्त है, आप बैठ जाएं, कैमरे के साथ ही बैठ जाएं। और मेरे साथ मिस्टर मोहम्मद अली मोहम्मद ख़ान है और ये माशाल्लाह अभी कॉलेज जाएंगे। और अली मोहम्मद ख़ान इज़ फ्रॉम छल्त बाला एंड बेसिकली ही इज़ फ्रॉम बरवेली and he's accompanied with me and he's a very good guy. Are you fine, Ali Muhammad? Are you feeling cold? It's too cold right now. और ये सारा कुरकुंदास है, आप देख सकते हैं। नीचे वाला जो एरिया है वो पोलो ग्राउंड है, यहाँ पे हम पोलो खेलते थे, ठीक है। उसके अलावा अली मोहम्मद ख़ान, अच्छा ये एरिया सोनीकोट है, छल्त बाला प्लस थोड़ा पोर्शन पीछे सोनीकोट का है और वो दूर वाला का रॉबर्ट है, नॉट रॉबर्ट सॉरी इट्स बुडलस। और ये छल्त बाला का एरिया है सारा, यहाँ से लेके पीछे यहाँ से लेके आप देख सकते हैं। और ये देखें, ये छल्त बाला है और ऊपर जहाँ पे ज़्यादा बर्फ़ ढकी है वो रॉबर्ट छपरोट का एरिया है। ऊपर फिर ये छल्त का सब्ज़ार है,
ग्राउंड से नीचे जो एरिया है वो थोड़ा प्रभात है और उस साइड पे पॉइंट शाल्ट है। तो